गाइस, मैं हूँ जगदीश और टेक्निकल जगदीश में आपका स्वागत है। तो आज मैं अपने लिए खुद का पीसी बिल्ड करने वाला हूँ, जो कि वीडियो में मिल जाएगी। तो पूरी वीडियो देखिए, मैं आपको पीसी बना के दिखाता हूँ और उसका बेंचमार्क भी दिखा दूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने कंप्यूटर का CPU है वो ऑनलाइन मंगाया था। देखिए ये है i5 13400 का, और ग्राफिक कार्ड भी ऑनलाइन मंगाया था मैंने। देखिए ये है गीगाबाइट का 3060, और मैंने सब निकाल रखा है। देख लीजिए ये ग्राफिक कार्ड 3060 गीगाबाइट का 12 GB वाला, और ये है मेरा CPU, और ये है मेरा मदरबोर्ड। देखिए मैंने सब निकाल लिया है दिखाने के लिए। और ये है 16 GB का रैम, रिपजो G-Skill का DDR4 वाला। एक ही लिया है मैंने, पैसे की कमी थी तो दूसरा फिर से ले लूँगा। और ये है मेरी हार्ड ड्राइव। देखिए ये देख लीजिए, 2 हार्ड ड्राइव है, 1 TB और 700 GB। और ये एक है तोशिबा की 1 TB छोटी वाली। तो मैं आपको इसका बिल्ड दिखाता हूँ, और मेरा कैबिनेट भी है, देखो पीछे ये रहा ये कैबिनेट। तो इसको भी निकाल के दिखाऊंगा आपको। तो वीडियो पूरा देखिए, आपको भी पता चल जाएगा, और स्टार्ट करके भी दिखाऊंगा। ये है मेरा एंड स्पॉट का एंड स्पॉट 220 एयर वाला RGB कैबिनेट। तो इससे भी ओपन कर लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ सब सेट करके। ये है एंड स्पॉट का 220 एयर ग्लास है। देखिए यहाँ पे ऊपर बेस्ट फिल्टर है, एक USB 3, ये भी USB 3, पावर बटन, ऑडियो का जैक। ये आगे 3 फैन है, देखिए यहाँ पे। ग्लास है ये एकदम, देखिए ग्लास। इसको रखता हूँ साइड पे भी। आशील लगा लो, पहले इसका काम है। इसको लगा देता हूँ मैं।
इसको बैक पे लगा दिया। अब एक और हार्ड ड्राइव है मेरे पास, उसको कहाँ लगाना पड़ेगा। करते फिर भी इसका, चलो कोई नहीं, पहले ये तो बना दो। ये हो गया, इसका केबल डालना पड़ेगा। ये रहे केबल, इसको भी डाल देता हूँ इसके अंदर। अब पावर सप्लाई लगा देता हूँ। ये है मेरा पुराने वाला पावर सप्लाई, इसको भी अंदर डाल देंगे हम। यही सीधा डाल दिया इसको, तो इसके भी इसको डाल देता हूँ उसके भी। अब नहीं, इसको ही डाल दूँगा। इसका केवल मैनेजमेंट, तो इसको यहाँ से डाल देता हूँ आगे के लिए। यहाँ से डालिए सब। कम पड़ जाएगी, इसको अब कनेक्ट करना पड़ेगा। देखिए पहले भी ऐसा किया था, फिर भी अब ऐसा करना पड़ेगा। ये हार्ड ड्राइव का पावर केबल लगा देना है और अब इसे लगाना होगा। यहाँ पे मदरबोर्ड का पावर सप्लाई होता है, उसका केबल क्लियर कम थी तो मैंने अंदर से डाल दिया था। मैंने यहाँ पे USB 3 का केबल भी लगा दिया और ये
SSD लगा दी 256 GB की। और ये अब कनेक्शन कर दूँगा सब। इसके लिए मुझे ये केबल नीचे से लेना पड़ेगा यहाँ से, इसके लिए बहुत है तो हो जाएगा सेट। यहाँ से नीचे से डालूंगा, इसको भी नीचे से डालूंगा ऑडियो के लिए। ये हर ड्राइव वाला अभी थोड़ा बहुत में आजू केबल। केबल करूँगा ये देखिए पावर स्विच का, रीसेट बटन का, पावर एलईडी और हार्ड ड्राइव की एलईडी के लिए। और SSD पावर स्विच का यहाँ पे ये रहा रीसेट वाला। इसका भी कनेक्शन कर दिया मैंने। अब ये नीचे से हटा हुआ था, इसका यहीं पे लगा देता हूँ। ये हो गया एक। रैम लगा दूंगा अब, ये रैम भी लगा देता हूँ यहाँ पे। देख के लगाना वरना गलत लग गया तो टूट जाएगा, तो आपका पैसा बर्बाद, पैसे बर्बाद भी हो जाएगा फिर। हो गया, खटाक से आ जाएगी, मतलब हो गया। हो गया ये ग्राफिक कार्ड का है, ग्राफिक कार्ड। तो अभी ये सब लगा दूं, फिर ग्राफिक कार्ड लगाऊंगा लास्ट में। ये अब ऑडियो केबल वाला था, ये देखिए ऑडियो केबल HD ऑडियो, इसको भी लगा देता हूँ। कहाँ पे है? ये रहा यहाँ पे लास्ट में। ये भी लग गया। अब कुछ बचा है देख लेता हूँ पीछे, फिर इसका मैच करेंगे केबल। ये CPU की पावर है, वो केबल कम पड़ रही है, यहाँ तक ही पहुँच रही है। उसके पीछे लगाना था, शायद अभी 3 इंच कम पड़ा है केबल, तो इसे यहाँ से काट के और जोड़ दूंगा इसमें, तो ये भी हो जाएगा। इसको अंदर की साइड लगा दूंगा तो आ जाएगा फिर अच्छे से। यहाँ लिखा हुआ है SSD, तो अंदर की साइड, अंदर की ओर से लगाना पड़ेगा। SSD यहाँ पे भी है, देख लेता हूँ आ जाएगा यहाँ पे। इसको घुमा दिया है, लगा के लिखता हूँ यहाँ पे SSD। अंदर की साइड से ऐसे लग जाएगा, तो इसको स्क्रू लगा देता हूँ, फिर दिखाता हूँ आपको। अंदर
कलर सेट नहीं हुई थी, तो इसलिए मैंने एक ब्रैकेट के ऊपर लगा दी और ये दूसरी ब्रैकेट में लगा दी। और इसको अब डाल देता हूँ, पीछे से डाल दूंगा इसको। वो और छोटी वाली SSD थी उस यहाँ पे डाल दी मैंने, यहाँ पे। तो मैंने उल्टा करके रखा है ये, इसको लगा दूंगा यहाँ पे। भाई आगे भी कांच का है ये, इसलिए संभल के करना पड़ रहा है। ये हार्ड ड्राइव उसमें लगा रहा हूँ, ये का है। बाकी अब ये अपना ग्राफिक कार्ड, तो इसे अब लगा देता हूँ। अब लगाऊंगा इसको ग्राफिक कार्ड को, गीगाबाइट 3060 है ये। तो इसका इसको लगाने में जल्दबाजी नहीं करनी है, वरना टूट जाएगा कुछ तो आपका प्रॉब्लम होगा। तो मैं शांति से लगा रहा हूँ इसे। लग गया गीगाबाइट। ये लग गया ब्रैकेट। अब ब्लू स्क्रू और लगाना पड़ेंगे ग्राफिक कार्ड को। ये वाला स्क्रू लगा दूंगा, अच्छे से टाइट हो जाएगी ये नहीं। एक और अभी मेरे पास स्क्रू बचे तो एक और लगा देता हूँ उसके लिए। लगा दिया, अच्छे से टाइट हो गया। अब इसको पावर देना है। तो गाइस फाइनली सेटअप हो चुका है, देखिए पीसी ये हो गया एंड स्पॉट का। मैंने एक खाटा यहाँ लगा दिए और दो यहाँ पे नीचे लगा दिए, देखिए सब अच्छे से मैनेज कर दिया है। पीछे दिखा देता हूँ आपको, पीछे भी मैंने इस तरह से मैनेज कर दिया है। देखिए ये दो हार्डवेयर यहाँ लगा दी, एक इधर लगा दिए। अच्छा तो नहीं, पर मैंने जैसा आया अपने को ऐसा कर दिया मैंने। अब इसको स्टार्ट करता हूँ, स्टार्ट करने जा रहा हूँ। और सबका यह लगा दिया है। इसका पीछे का लगा दूँ कैबिनेट का, पीछे का बैक पैनल फिट हो गया अच्छी तरह से, देख लीजिए फिट हो गया पूरा। ग्राफिक कार्ड भी आ गया सही से, फैन भी हो गए। अब इसको करते हैं स्टार्ट, करूँगा अब स्टार्ट। ये क्या हो गया। अभी इसके लिए मैंने फ़ैन मंगाया है, CPU कूलर। जब भी अमेज़ोन से आएगा मैं आपको दिखा दूंगा उसका भी रिव्यू। देखिए फैन चलने लगा,
अच्छी खासी एयर आ रही है अंदर, पीछे भी अच्छी खासी एयर निकल रही है। यहाँ पे मैग्नेटिक डस्ट गार्ड है, नीचे भी एक है डस्ट गार्ड यहाँ पे। तो स्टार्ट हो गया है, देखिए अच्छे से ये। अब दिखाता हूँ उसको। स्टार्ट। तो दोस्तों, आपको अगर ये वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे मुझे ऐसे ही मोटिव मिलता रहे और मैं ऐसे ही अच्छी वीडियो बनाता रहूँ। चेकिंग का दूसरे वीडियो में बता दूंगा, नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अभी इसका पैनल लगा देता हूँ, फिर देखता हूँ और दिखाता हूँ आपको। ये देखिए हो गया अपना पीसी। ये बढ़िया ग्राफिक कार्ड i5 13400 प्रोसेसर, और ये रहा अपना 50 इंच का LCD।